अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जब भी हम बाइक के रिंग पिस्टन का या हेड सिलेंडर का काम कर रहे होते हैं या इंजन में कोई भी काम कर रहे होते हैं तो हमने सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप चेक करनी होती है। बड़ी संजीदगी से और गहराई से देखनी होती है। जो चीज़ कमज़ोर हो हमें अपने कस्टमर को इन्फॉर्म करना चाहिए, भाई ये चीज़ इसमें ख़राब है, ये तब्दील होने वाली है। अगर वो तब्दील करवाता है तो ठीक है, अगर नहीं करवाता तो कल को आपको नहीं कहेगा, पहली बात। दूसरी बात ये है कि अगर वो आपको ये कह दे भाई आपने मुकम्मल काम करना है, जो चीज़ ख़राब हो वो डाल देनी है, फिर भी आप ना डालें तो ये आपकी कोताही है या आपकी ये सुस्ती है। तो ये सुस्ती हमने नहीं करनी। यहाँ पे हमारे पास बाइक है CD70 की, हम इसमें काम कर रहे हैं हेड और सिलेंडर का। तो हमने इसके अंदर जो है रिंग पिस्टन का काम करवाया है, साथ में इसका वाल का काम करवाया है, वाल और सीट वगैरह का काम करवाया है। तो सारा काम हमने मुकम्मल तैयार कर लिया है। अभी हम इसे फिट करने लगे हैं। तो फिट करते हुए जब हमने देखा है तो बाइक के अंदर जो हेड की केम के बुश होते हैं, ये CD70 की ओल्ड मॉडल बाइक है। हेड की केम वाले बुश तो ठीक है इसमें, लेकिन जो हेड केम है वो यहाँ से कट चुकी है, इस जगह से, ये देखें, ये यहाँ से इस जगह से कट चुकी है। और इसकी कटने की वजह से जो रॉकर हैं हमारे ये भी कट चुके हैं। तो हमने सोचा है कि अगर हम बाइक का काम कर भी देंगे तो इसकी आवाज़ जो है वो स्मूथ नहीं बनेगी, साफ़ नहीं बनेगी। तो हमने ये आवाज़ साफ़ बनानी है तो उसके लिए हमें ये केम और रॉकर जो है वो तब्दील करने पड़ेंगे। तो उसके लिए हमने इसके लिए क्राउन ले लिए हैं, क्राउन लिफान के हम ये यूज़ करेंगे। इसमें रॉकर ये आपको सस्ते मिल जाते हैं, 450 तक 500 तक मिल जाते हैं हर जगह बआसानी। ये देखें, बड़ी अच्छी क्वालिटी के बने होते हैं, यहाँ से बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं। और केम शाफ्ट जो है ये भी GBO की GB2 की हमने ले ली है, CD70 CDI वाली। तो इसके अंदर बैरिंग नहीं होते हैं, ये बगैर बैरिंग के पुराने मॉडल वाली केम होती है। तो इसमें इसी तरीके से हमें ये मिलती है। देखें कितनी खूबसूरत केम है, बड़ी जो है स्मूथ बनी हुई है। तो इसे हम इंस्टॉल करेंगे तो उससे पहले हमने ये वाल इसके फ़िट कर लेने। इसके अंदर वाल फिटिंग का मैं तरीका बता देता हूँ। ओल्ड मॉडल की जो सीलें हैं वो कैसे लगानी है, कैप कैसे लगाने हैं। थोड़ा सा ऑयल लगाते हैं, यहाँ पे हमें ऑयल थोड़ा सा लग जाएगा, क्योंकि ऑयल लगने से ये फ़ायदा होता है, एक तो वाल स्मूथ चलेगा, जाम नहीं होगा। दूसरा ये होगा कि हमारी जो सीट है इसके ऊपर अगर कोई कार्बन वगैरह आ भी जाता है तो हमारी जो लीकेज का मसला नहीं आएगा वाल के अंदर। अभी इसको फिट करने के लिए हमें यहाँ इसके पीछे एक टैपर कवर लगाना पड़ता है, वो इस तरीके से हम लगा लेते हैं। अभी यहाँ पे वाशर होते हैं, जो हमारा ये हेड होता है, यहाँ पे ये जो गाइड लगे हुए हैं, इन गाइडों के अंदर यहाँ पे वाशर होते हैं साइडों में। तो एक अंदर लगा हुआ है, एक हम ये वाला वाशर लगा देते हैं इसमें। वाशर अपनी जगह पे चला गया है। अब हमने इसके अंदर सील लगानी है। तो इसकी सील बिल्कुल छोटी होती है, बिल्कुल छोटी छोटी सीलें होती हैं इसकी ओल्ड मॉडल की। अभी ये ओल्ड मॉडल की बाइकें बहुत कम हो गई हैं या लोगों ने हेड तब्दील करवा दिए हैं उनके, क्योंकि उनके अंदर जो है बुश वगैरह ख़राब हो जाते हैं या गाइडें ख़राब हो जाती हैं, तो फिर हेड नया डाल देते हैं, नए मॉडल वाला बैरिंग वाला। तो नए मॉडल वाला हेड पुराने मॉडल वाले हेड की जगह पे आप लगा सकते हैं। अभी ये पिन रॉकर वाली हमने ले लेनी है, सील मैंने वालों के अंदर लगा दी है। तो इसको इस तरीके से हमने बिठाना होता है। ये देखें जी, सील वहाँ पे बैठ गई है, इसको भी इसी तरीके से बिठाना है। ये देखें जी, सील अपनी जगह पे बैठ गई है। अभी हमने इसके कैप ले लेने हैं, वाल कैप इन्हें बोलेंगे, जो वाल कटोरी होती है ये वाली। इनके ऊपर भी एक एक वाशर होती है, ये हमने लगा लेनी होती है। और नोज़ प्लास से इजीली पकड़ के हमने इसके अंदर बिठा देना है। अब ये इसके अंदर बिल्कुल जाम नहीं होनी चाहिए, ये देखें, ये जाम नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल इजी फिट हो। और सील को दबाए, सील के ऊपर दब आनी चाहिए थोड़ी सी। अगर सील के ऊपर दब नहीं आएगी, सील इसके अंदर लूज रहेगी, तो फिर हमारी बाइक धुआं मारेगी, धुआं नहीं छोड़ेगी। इसको हमने घुमा के, कैप को घुमा के हमने सील के ऊपर बिठा देना है। ये देखें, ये कैप हमारा बैठ गया है, वाल को हमने ऊपर उठा लिया है। अभी हमने इसके स्प्रिंग लगाने हैं। तो ये देखें जी, ये स्प्रिंग है हमारे। स्प्रिंग चेक कर लें, बैठे हुए जले हुए ना हो, अच्छी हालत में होने चाहिए। छोटे और बड़े दोनों स्प्रिंग मिला के हमने यहाँ पे लगा देने। अभी हम इसके रिटेनर ले लेंगे। ये वाल रिटेनर होते हैं जिनमें काटर लगते हैं, तो ये हमने इस तरीके से लगा देने। अभी ओल्ड मॉडल की जो बाइक है, इसके वाल काटर लगाने के लिए मैं आपको एक हाथ से ही तरीका बता देता हूँ, आप हाथ से लगा लिया करें। और अगर लिफ्टर से लगाने हैं तो जो न्यू मॉडल वाला लिफ्टर है वो यहाँ पे इस्तेमाल नहीं होता,
जो वो गोल वाला लिफ्टर होता है वो हम यूज़ नहीं करते, क्योंकि उसमें दिक्कत बड़ी होती है, कभी वाल काटर गिर जाती है, कभी टेढ़ी हो जाती है। तो आसान तरीका यही है कि काटर को यहाँ पकड़ के उंगली से आपने इसको पकड़ के रखना है। देखें जी, ये उंगली से पकड़ के आपने 10 नंबर चाबी लेनी है और आराम से इसको दबा देना है। ये काटर आपकी लग गई है, इसको घुमाना है, नीचे की तरफ ले जाना है, नीचे की तरफ चली गई है। अभी दूसरी काटर हम पकड़ेंगे, वो यहाँ पे हम लगा के रखेंगे और आराम से इसको भी दबा देंगे। तो ये काटर भी हमारी लग गई है। इसी तरह हमने दूसरी लगा देनी है। न्यू मॉडल की निस्बत ओल्ड मॉडल की काटरें थोड़ी मुश्किल लगती हैं, तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये आप इस तरीके से लगा सकते हैं जो मैंने आपको बताया है। देखिए जी, काटरें हमारी लग गई हैं। इन्हें हल्की हल्की आप टी से चोट लगा के चेक कर सकते हैं, बिठा दें मतलब। अब हमने केम शाफ्ट डालनी है, तो केम शाफ्ट में भी हल्का सा ऑयल लगाएंगे। अभी हमने फॉलोवर लगाने हैं, फॉलोवर लगा दें। रॉकर भी इन्हें बोलते हैं, फॉलोवर भी बोलते हैं, तो कोई मसला नहीं है। फॉलोवर वैसे 1.5 में लगाते हैं, वो जो नीचे लगते हैं केम के ऊपर, केम फॉलोवर। इनमें भी जो पिने हैं, इनमें भी हल्की हल्की ऑयल लगा देनी है और साथ में इनकी जो चूड़ी है वो हमने बाहर की तरफ रखनी है। इसमें 12 नंबर का बोल्ट लगता है, 12 नंबर का बोल्ट लगा के फिर इसको लगाना है। ये देखिए जी, इस तरह हम ये पिन लगाते हैं बोल्ट लगा के। इसका फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो चूड़ी है ये खुद ब खुद बाहर की तरफ ही रहेगी जब हम इसमें बोल्ट लगा लेंगे। अब इसकी पैकिंग लगानी है। पैकिंग लगा के ये इसका जो साइड वाला कवर होता है ये हमने लगाना है। ये खुले वाला सुराख है, ये इस तरफ रखना है और इसे आराम से यहाँ पे लगा के 8 नंबर वाले बोल्ट हैं यहाँ पे लग जाएंगे। 10 नंबर का भी लगा दें अगर 8 नंबर का गुम हो जाए तो। ये लग गया जी, हेड हमारा तैयार है। अब हमने पिस्टन जो है वो लगाना है यहाँ पे कनेक्टिंग रॉड के अंदर। ये 2 डबल आ जाएंगे छोटे वाले टाइमिंग चैन वाली साइड में।
फाइनली भाई बाइक का हमारा हेड जो है फिटिंग हो गया, कंप्लीट हो गया काम हमारा। किक लगा के चेक कर लेते हैं। किक लगाएं भाई। ऑयल पंप चेक करना है। देखिए ऑयल पंप का प्राइस। बाइक को 10-15 मिनट हमने स्टार्ट रखना है, उसके बाद टैपर इसके दोबारा चेक करेंगे। 10-15 मिनट बाइक को स्टार्ट रखेंगे, इसके टैपर दोबारा सेट करेंगे तो हमारी बाइक का जो बिल्कुल साउंड जो है वो स्मूथ हो जाएगा। ऑयल पंप वगैरह हमारा बिल्कुल बेहतरीन हो गया है। तो इस तरीके से हम अपनी बाइक के हेड को मुकम्मल जो है वो स्मूथ कर सकते हैं, जिससे हमारी बाइक की साउंड जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।